जी अस्सलाम वालेकुम। मैं ये hyudai का चैन सा कटर लेके आया हूँ। इसका मॉडल नंबर है 5850, 24 इंच का ये कटर है। लकड़ियाँ काटने वाला चैन सा कटर। ये देखें, मैंने इस्तेमाल करके देखा है, इसको इस्तेमाल भी किया गया, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है इसकी, चलने भी अच्छा है। ये देखें, ये इसकी चौक है, ये चौक है जी, ये ऑन ऑफ बटन है और ये फ्यूल चेक करने के लिए यहाँ पे इसके फ्यूल और ऑयल मिक्स करके डलता है। 2 स्ट्रोक है ये, और यहाँ पे चैन को जाने वाला ऑयल सिर्फ डलता है इसमें। और ये 58 सीसी है, 12 इंच 2 फुट 24 इंच का इसका ब्लेड है। अच्छी चीज़ है, लाहौर से लेके आया हूँ मैं इसको लकड़ियाँ काटने के लिए। ये देखें जी, ये सारा कुछ इससे मैंने काटा है। ये भी अभी ये वाली, अगर किसी दोस्त ने भी लेना हो तो इसको चेक करे, देखे और ले। ये बहुत अच्छा है, दूसरों की निस्बत तो अच्छा ही है, बहुत ज़्यादा चाइना की निस्बत। एक तो कंपनी का अच्छी कंपनी है, इसकी चलाने में भी अच्छा है।